पूरब हो या पश्चिम, उत्तर हो या दक्षिण, तरक्की आती तो है सड़कों से, पर ट्रकों पे लद के। इसीलिए मैं अपने ट्रकों को देता हूं वेल्वोलिन की सुरक्षा। खेत की फसल हो या फैक्ट्रियों का उत्पाद, हर व्यापार को रफ्तार मिलती है ट्रकों से, जिससे बढ़ता है हमारा देश। और ट्रकों की रफ्तार बनाए रखने के लिए मेरा भरोसा है वाल्वोलिन CK4। तो आप भी बढ़ो बढ़ते भारत के साथ। अपने ट्रकों को दो वाल्वोलिन CK4 इंजन ऑयल से 20% ज्यादा सुरक्षा, जिससे मिले व्यापार को ज्यादा रफ्तार।